खुशखबरी हैं सरकारी मुलाजमीन के लिए खुशखबरी हैं। अगर जा रहे हो वीडियो को स्किप कर रहे हो तो स्किप कर दो, कोई बात नहीं। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो हाजिर सर्विस मुलाजमीन हैं या 1998 से पहले जो रिटायर हो गए थे, FC बलोचिस्तान थे, पाकिस्तान आर्मी थे, नेवी से, कोस्ट गार्ड थे। ये वीडियो उनके लिए और टीचरों के लिए वीडियो है, पंजाब कॉलेज के मुलाजमीन हैं उनके लिए वीडियो है, अपना हाई कोर्ट के मुलाजमीन हैं, सिविल जज हैं सरकारी मुलाजमीन, या वकील हैं सरकारी मुलाजमीन, कितने ही मुलाजमीन हैं, माली हैं, नाई हैं, धोबी हैं, या पीमन है स्कूल के अंदर, या टीचर हैं। तमाम लोगों के लिए ये मेरी वीडियो है क्योंकि ये वीडियो कमाल की है। ये वीडियो शायद ऐसी कभी पहले बनी है या नहीं बनी, हमें नहीं पता। सरकारी मुलाजमीन के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये वीडियो देखना आपका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा कर सकती है। अगर आप लोग अपने फ्यूचर के अंदर जो आपके अलाउंस थे, किस तरह मैट्रिक का अलाउंस ले रहे थे, आप FA का जो आपकी 12 जमात तलीम थी उसका अलाउंस ले रहे थे, BA का अलाउंस ले रहे थे, और वो अलाउंस दोबारा शुरू होने जा रहे हैं। जी हाँ, मैं वीडियो बनाना नहीं था, लेकिन काफ़ी लोग मुझे ये कमेंट्स कर रहे थे, सर हमें बता दें, लाजमी बताएं जो अलाउंस हैं वो बढ़ने जा रहे हैं, मैट्रिक का अलाउंस अलग होगा, FA का अलग होगा, BA का अलग होगा, वो हमें कैनली बता दें वो अलाउंस में कितना इजाफा होने जा रहा है। पहले जो अंडर मैट्रिक था, अंडर मैट्रिक नॉर्मल पे थी, मैट्रिक वालों को जो मुशर्रफ के दौर में 1500-2000 अलाउंस मिलता था, FA वाले को उससे ज़्यादा अलाउंस मिलता था, BA वाले को उससे ज़्यादा अलाउंस मिलता था। ये आप नोटिस अपनी स्क्रीन पे चेकआउट कर सकते हैं। ये जो नोटिस है ये सुप्रीम कोर्ट का नोटिस है, ये जो नोटिस है हुकूमत पाकिस्तान का नोटिस है, ये जो नोटिस है ये बलोचिस्तान हुकूमत का नोटिस है, ये नोटिस सिंध हुकूमत का है, यह नोटिस जो है वो KPK हुकूमत का, तमाम सूबाई की जो हुकूमतें हैं उन लोगों ने अपने नोटिस जारी कर दी। ये जो 2021 से पहले जो आप लोग अलाउंस लेते थे, 1998 से पहले जो आप लोग मैट्रिक का अलाउंस ले रहे थे, जो मैट्रिक की आपको पे ज़्यादा मिल रही थी, 1500-2000 मिल रही थी, वो आपको दोबारा मिलनी सॉरी शुरू होने जा रही है। ये खबर और ये नोटिस ग्रुपों में शेयर हो रहे हैं, बार बार ग्रुपों में शेयर हो रहे हैं। इसके ऊपर काफ़ी वीडियो भी बन चुकी हैं। भाई ये जो अलाउंस है मैट्रिक के, FA के, BA के, FC के या आर्मी के या बाकी अदारों के, वो दोबारा शुरू होने जा रहे हैं। मैं सबसे पहले आपको ये क्लियर बात कर दूं, ये जो अलाउंस है 2021, ये मेरी बात सुने और समझे, 2001 ये भी सुन लें, 2001 से पहले जो लोग भर्ती थे किसी महकमे के अंदर, उसको जो एजुकेशन का अलाउंस मिल रहा था, एजुकेशन का मतलब है कि आपकी तलीम मैट्रिक FA BA है, आपको मैट्रिक का अलाउंस ज़्यादा अलग मिलता था, FA का अलाउंस अलग मिलता था। अगर वो आप 2001 से पहले भर्ती थे तो आपको अलाउंस मिल रहा था, तो वो अलाउंस आपका हुकूमत पाकिस्तान ने बंद कर दिया था। अभी 2021 के बाद जो बंदा भर्ती हुआ है उसको ये अलाउंस हुकूमत पाकिस्तान दोबारा से देने जा रही है। जी हाँ, पुराने बंदों को नहीं मिलेगा। 2021 के बाद जो लोग भर्ती हो रहे हैं तलीम बेस पे, FA BA मैट्रिक के बेस पे, उनको हुकूमत पाकिस्तान ने फैसला किया है दोबारा अलाउंस देने का। है ना कमाल की खबर, क्योंकि मैट्रिक का अलाउंस अलग होगा, FA का अलाउंस अलग होगा, BA का अलाउंस अलग होगा। कितनी आपकी एजुकेशन ज़्यादा होगी उतने आपका अलाउंस ज़्यादा मिलेंगे। मुझे अभी तक याद है, मैं अपने भाई को किसी महकमे में भर्ती करवाने गया था, उसकी मैट्रिक तलीम थी, तो मुशर्रफ के दौर में अल्हम्दुलिल्लाह वो अपना उस टाइम जो अलाउंस से मैट्रिक के उसको 1500-2000 मिल रहा था। मुशर्रफ साहब सब गए, अल्लाह उसको जन्नत में जगह दे, तो वो अलाउंस भी ख़त्म हो गई थी। अभी वो अलाउंस दोबारा आपको मिलने जा रहे हैं। ये बहुत बड़ी खुशखबरी थी मेरे लिए, बड़ी इंपॉर्टेंट बात। एक और बड़ी बात, जो पे स्केल आपके हैं वो चेंज होने जा रहे हैं, आपको जो पेंशन रूल सारे तब्दीली होने जा रही है। मैं उस वीडियो को नीचे लिंक भी दे दूंगा, आप वीडियो चेकआउट करें। वो वीडियो भी बहुत कमाल की है, आपको पता चल जाएगा आपको जो पे स्केल है वो कितने बढ़ने जा रहे हैं, आपके पे कितनी बढ़ने जा रही है, 2024 और 25 के बजट में कितना आपकी पे में इजाफा होने जा रहा है। नीचे लिंक लगा दूंगा, उस वीडियो को देखना नहीं भूलना। अपने भाई को ज़्यादा नहीं, कोई भी आपका सवाल है नीचे कमेंट्स करें, उसका जवाब ज़रूर दूंगा। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट आखिर पे बात, इस वीडियो को सदके जारी समझ के शेयर कर दें। आप इस सदके जारी में समझ के इस वीडियो को शेयर कर, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, उन लोगों तक मेरी वीडियो पहुंचाएं जो लोग बेचारों को पता नहीं चलता है, पहाड़ों में बैठे हैं, पोस्टों पे हैं, उन तक मेरी वीडियो पहुंचाएं, उनको पता चले भी क्या तब्दीली होने जा रही, कितने अलाउंस बढ़ने जा रहे हैं, क्या हमें बजट में क्या कुछ मिलने जा रहा है। ये वीडियो उन तक ज़रूर पहुँचाएँ। अपना ख्याल रखें, अपने भाई को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।